मोहब्बत की तो ये जमीन पे जाती है, लेकिन ये तोहफा आसमानी है। अपना हाथ फैला रहा हूं, कुछ नहीं कहूंगा, थामना है तो थामिए, नहीं तो फिर भी थाम लीजिए, फंसाइए। बुत बने बैठना, पहलू भी बदलते रहना, मिलना खुश खुश मगर अंदर से पिघलते रहना। क्या खबर लाए जो तस्वीर ही कुंधन कर दे, आखिरी पौर तलक ध्यान में जलते रहना। इतने बेहोश कभी पहले नहीं हम भी सनम, जिंदगी जान लिया उम्र का ढलते रहना। हम ना आए तो कोई और बाहर आएगी, याद करना हमें और फूल तिफलते रहना, याद करना हमें और फूल तिफलते रहना। याद तो तुम्हें करना पड़ेगा, याद तो तुम्हारे अच्छे भी करेंगे, क्योंकि अगर कोई दूसरा आईना लेकर भी ढूंढोगी तो इतना प्यार करने वाला कोई नहीं मिलेगा। लोग मिसाल देते हैं ना कि चिराग लेके भी ढूंढोगे तो, इलेक्ट्रॉनिक के इस दौर में चिराग, सूरज की रोशनी भी पड़ रही हो पूरी कायनात पर और आंखों पे बड़ा सा चश्मा लगा के भी निकलोगी तब भी सीना ठोक के दावा कर रहा हूं कि मुझसे ज्यादा प्यार तुम्हें कोई कर ही नहीं सकता। जरूरी नहीं हर चीज का सबूत दिया जाए, जरूरी नहीं कि हर चीज का कोई अंजाम भी हो। गिले शिकवे उलझने मुश्किलें नाकामियां और हिजर के मुसाफिर का रोते रहना, ये तो अजल से लिखा जा चुका है। जब हमारे बाप ने हमारी मां के लिए 60 बरस तक रो के दुआ की थी, जन्नत नहीं मांगी, मांगी तो अपनी मोहब्बत। मैं तुम्हारे और हम सबके बाप आदम और हव्वा की बात कर रहा हूं, उन्हीं का बच्चा हूं, खालिसतन आदम की औलाद हूं, मरते दम तक पीछा छोड़ नहीं सकता। मौत क्या है ये मैं नहीं जानता हूं, इंसान की हकीकत है ये पता है, पर अगर तुम साथ हो ना मेरे तो कभी मौत सामने आ गई ना तो उसको भी मैं बता दूंगा जिंदा कैसे रहते हैं। मौत खुद ही हाथ जोड़ेगी मेरे सामने और कहेगी कि आज के बाद मैं किसी को नहीं आऊंगी, मुझे भी सिखा दो जिंदगी का वो अंदाज जो तुम जी रहे हो। हम तो वो हैं जो मौत को जीने का अंदाज सिखाते हैं, और तुम तो हमारी जिंदगी हो। हे ललू, क्या रे तू सुन रही है ना?